जी हिजर भाई ट्रैक्टर चलाने के ने हल बोने के ने बिल्कुल सीटी मारसो एक बारी। बहुत आला जी, बहुत आला। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? उम्मीद कर रहे हैं सारे ठीक हो। सो अल्लाह ने फजलो करम नाल लाई ना व्लॉग शुरू कर रहे हैं। तो अज एहसन भाई ते जैन भाई ताबिश भाई आए ते ये सारे आए थे। थोड़ा कम सा कम शम कंप्लीट किया, खाना शाना खादा, जुल्ले आई फुटबॉल खेलने आस्ती। फिर नेदी भाई की टीम की अज फिर असा पार सामने एहसन भाई बैठे ने मोबाइल इस्तेमाल करने टिक टॉक। फैसल गया ना बूट शूट लाने आस्ती, मैं भी तैयारी कर लिया ते अस निकलने अग्गे तुसें मिलने बाहर चली बूट शूट लाई पड़ा। नाइकी लेना बूट आ, नॉर्मल है बूट आ। एहसन भाई तुम कुछ लासो बूट कार बोली जाओ शर्माने की है। एहसन भाई थोड़ी शर्माने। जैन भाई तुम बूट बताया हमारा बूट कार दे लासो, कार ही लासो फिर क्या? चलो बस तैयारी कर ग्रिपर लासो ना, रोनाल्डो वाला। रोनाल्डो वाला जैन भाई आने के मैंने रोनाल्डो वाला ला आ। गरीब बनते अस नाइकी नहीं लासों जुलने आ गया अगे दीदार निकलने से ते नाल माड़ा कुत्ता भी है टॉमी, उसी मुलाकात कराने उसी। टॉमी शाम करी छोड़ और देखी छोड़ना क्या करना लाने तू। ए देखो टॉमी माड़ा एहसन भाई उन्होंने हाथ साफ किए जुलने उन्हें गए। आज दसो जी जैन भाई तुसा कि आई कितने गोल तुसा करसो वाला? मैं आज गोल करसा जी त्रै त्रै गोल करसो ता फिर नीति भाई नी टीम खेलसी कहना। हां जी एहसन भाई तुसा दसो तुसा ता जानी बुझी तुसा जानी बुझी कल गोल कराया आपो तुसा चंगा पल्ला गोल रुकना सा अपना ग्राउंड भी से दसो खेलने वाली जगह से दसा ही पहले जुल्ले हैं जी ट्रैक्टर वाले को उसको पूछा कि साड़ी बाड़ी किस टाइम ऐसी फिर मुड़े ही दसो आंसर पाइए ट्रैक्टर हाल मारने लेने आंसर पाइए। ये देखो जैन चढ़ा जी बूटे पर बैर खाना खाना पिंपली क्या जा टेस्ट होए पता नहीं कुछ ना बूटा है जी। ट्रैक्टर चला लें मार लें हाल थोड़ी देर हाल चला मारो तो जिले जी हिजर भाई ट्रैक्टर चलाने के ने हल बोने के ने हाल मारिया तो ऐसन तो जैन तंग करल पे गए आस भी ट्रैक्टर चलासा हाल मारसा। फिर अंसर भाई क्या है मैं चलो जी नहीं थोड़ा जा चक्कर दो। अंसर भाई फिर नहीं थोड़ा थोड़ा चक्कर दिता, थोड़ा आगे सीधे बीच है थोड़ा जा डो गई सीधे बीच जैन की थोड़ा चक्कर दिता ने। फिर मुड़ी ऐसन नहीं मारी आई ऐसन की भी फिर चक्कर थोड़ा दिता ने। मैं चलो निके खुश हो जान तो खैर है ट्रैक्टर नहीं मसला सीधे चुम्या कुदर जासी ट्रैक्टर। ऐसन तो माशाल्लाह ड्राइवर सा ते जैन की जोड़ा है ना फर्स्ट एक्सपीरियंस सा ट्रैक्टर चलाने ना। तो इन्हें दोवां ट्रैक्टर चलाया उस तो बाद असा मुड़ी अगे गए हैं। हाल मारा थोड़ा जा ऐसन की भी थोड़ा जा हाथ सीधा कराया था अल्हम्दुलिल्लाह ड्राइवर हैं ये उस्ताद रहा जी। मैं भी ट्रैक्टर चलासा इन्हें भी चलो हाथ सीधा किया थोड़ा जा हूँ जिले लेने वो फिर ग्राउंड ही अपने गए मुंडे इंतजार करने लेने फुटबॉल ना मैच खेलसा गए शुगल मेला आपस में लैन होना टाइम पास सर्दियों में सही पता है क्रिकेट नहीं इतना खेलना तो फुटबॉल खेलसा। चलो जी दोस्तों आई पैदल आई पैदल जुलने चलो जी पैदल जुलने ग्राउंड आई 5-1 मिनट लग सन इतू जाने। जैन साहब अगे बहुत स्पीड मारी जाने लगे ने पता नहीं ये जाई तो पहला गोल करसन। मेन रोड ही पहुंची हैं जी जिले लेने आस्ते एस पी ने घर को पहुंची हैं एस पी ने घर को जाने ये मोबाइल जिसको भी चाहिए अभी रब्ता करे। जैन भाई आने मोबाइल में बेचने आईफोन 13 प्रो मैक्स आता है नॉन पी टी है उसी चाहिए ना रब्ता करो। ये ओ दुम्बा इधर नजर आ गया अचानक सही यकदम नजर आया ठीक दुम्बा प्लस ग्रेनेड। क्या हाल जी दुम्बा भाई खरीदा क्या होया मोटर सुनी चेक कर रहे लेने ठीक बीमारी है।
ये दुम्बा असें यकदम नज़र आए थी से दुम्बा पे लब्भी से उन्होंने कोई बोर ख़राब गया ना मोटर कोई ख़राब गई नहीं मैं तो चेक कर रहे हैं चलो चेक करो सही असें मुंडे ना अगर दिखने होने ना असां इन्नी हेल्प कराई है इन्ना नहीं थोड़ी मोटर कट रही लेकिन मुंडा जड़ा है ना मुंडे अगे वेट करने लेने इस वजह थी असां उन्होंने को आए थी वो दो थे दो दुम्बे थे से नहीं मसला जैन ने कार पहुंची हैं जी जैन हूँ जिला लाना शूज़ वगैरह लासी नाल फुटबॉल लनसी अपने ठीर पहुंची हैं जित्थे बेने होने इत्थे जैन भाई तुम जाओ ना जी सौ फुटबॉल ही नचो ऐसा भाई तुम भी अंदर जासो बोट लाई जल्दी अच्छो फुटबॉल ही नहीं अच्छा ठीक है फुटबॉल अस नहीं भेजा लेकिन अगे दोस्त माड़ा गुरु आया ठीक गुरु फुटबॉल ही नहीं आया ठीक ये ऐ चक्कर गुरु फुल पोजीशन ही आ गया ओ यार फुटबॉल ही नहीं है यार कियां खर्चा ने फुटबॉल है ऐसा खर्ची नहीं गया मैं जोसों फुटबॉल ते गुरु में क्या लाना सप दसनी सप कुत्थै दोस्ता मरिया ना सप सप तुसें एक सप दसना ओए जिंदा सप सबर मैं तुसें दसने जी एक मिनट ए देखो जी दोस्तों अल्लाह लगाना मैं तुसें दसने आई सी ते क्या हाल ये है अल्लाह लगाना ये देखो ओए सपा किसी कुछ मुंडी है खाली होगी किसी तक की नॉल लगाना ए देखो चुफड़ी पोड़ा इसकी इसको बोलते हैं ब्लैक कोबरा किसी ने फेंकना चांस है ऊपर लेकिन नहीं गया यार सब पाया यार अशना की शिकंजे इसी चाय ऊपर फेंका मेरा सट्टी जोड़िया मैं ऊपर गया थी मैं डंग मार सी लेकिन नहीं मारे सब ते फेंकी जोड़िया जैन भाई ते ऐसन भाई मिस होइए अस सब फेंकिया इन्हें राती सो वीडियो देखो तो पता लग सी अस सब कुछ हथा में चाहिए फेंकिया ऊपर फुटबॉल आ गया जी साड़ा फुटबॉल ग्राउंड जिले ले गए कहते हैं गाने फुटबॉल की नहीं है जी ऐसन भाई ते जैन भाई जिले हूँ अल्लाह तो भला करे ग्राउंड मुंडे अगे खलते ने वो सामने दुकान ही मुंडे खलते हुए जुला गया जी खान बाबा की टीम तैयार हुई आई थी ते झुल्ली लगी ग्राउंड आई ते दूई टीम निधि भाई ने अगे खलती नहीं दुकानों पर ते एक टीम है कैप्टन निधि भाई ते एक खान बाबा तैयार हुए ने बूट शूट लाए ने जी अस पहुंची ग्राउंडा बिच ते निधि भाई की टीम बैठी नहीं अगे बस मैच थोड़ा जिहा ना खत्म होया ते फिर अस फुटबॉल लासा पहुंची हैं जी ग्राउंड लगाना क्वार्टर फाइनल महबूब शहीद क्रिकेट क्लब वर्सेस पता नहीं दुई कड़ी टीम ही बाकी निधि भाई की टीम है तो कोई तो पूरे सूटेड बूटी से आसानी टीम आज मैच आ रही है अस्सलाम वालेकुम आ रहे हो जी खालिद साहब बस थोड़ी जी आ रही है जी खैर हरी ते टीम ही होना रहना ए साढ़े खालिद साहब पिंडी ते स्पेशल आए ने जी मैच देखने से अपनी टीम में मैच खेलने से आए ने खालिद साहब किस तरह आ रहे हो जी मारे के 55 मारे अनसा बस कोई मिस फील्डिंग हुई है हां तो आ रही है चलो हार जीत ना गेम ना हिस्सा कोई मैच डिसाइड नहीं होना इंशाल्लाह बड़ी बड़ी टीम आ रही है मारी आ रही है क्या जेरे गिरे छपी जाने कोई बात नहीं है ओ दो मुंडे ने क्या फैसला किया सोना दो मुंडे ने ये फैसला उसी कि कमेटी ने सामने अच्छुन हां ता हुन के साडा कोल गलती हुई है हां ता उन्हें मार तुसा ना कोई राब्ता कीता ने क्या कुछ आने बने कोई ओने की महीना लेट सा फिर नया साल आई खेल नया साल है असा उन्हें बे ना करी छोड़ किस तरह खेल सुनो अच्छुन काल असा फाइनल कर सा हाँ कोई मसला नहीं है जी गाड़ी पहुंची 10 मिनट ना मैच रहने लाना उस तो बाद इंशाल्लाह फुटबॉल लग सी टीम पूरी तैयार बैठी निधि भाई नहीं 3 ओवर रहने लगे ने 3 सी आखने 3 ओवर रहने लगे ने ए पहुंची दोस्तों सुन बेर होना जी बिल्कुल जी 3 ओवर रहने लगे ने दा बॉलर है मैरी मर्दान फ्रॉम जावड़ा ता कीपर खेलते ने किंग ऑफ एशिया तैमूर मिर्जा ए सारा झूठ बोलना कि झूठे लाइन लेना तो नहीं इस करंट पाक की हिफज किने छोड़ी ऐसा करंट पाक हिफज करने लेकिन इसी ये नहीं पता कि झूठ बोलना कितना बड़ा फायदे और नुकसानमंद होना ते पीछे कुछ जी शादेब भाई मैं दसने ओपन प्लेयर आए ने महबूब शहीदी च क्या है शादेब भाई खरी टीम है जी शादेब भाई कई टीम की नुमाइंदगी करने महबूब शहीदी जी
महबूब शहीद क्रिकेट क्लब महबूब शहीद क्रिकेट क्लब विच आए ने तुसें थोड़ा जा मैं कमेंट्री दस्सी ओड़ने जी अपनी देसी जबानी ठीक है महराज भाई आखने जी थोड़ा जा जूम करो जी इतना जूम है शाज़े बलताव वाली ने मोर्चे ऊपर खड़े ने दोनों स्टार्ट किया चंडी की क्रॉस किया ओ पैंच सॉरी भाई रमीज ओ बहु रमी दोनों स्टार्ट किया ओ ऐसी रमी बॉल बहुत आला रमीज भाई एक बॉल 0 स्कोर परमीज एक बार फिर दोनों स्टार्ट किया फिर एक बार फिर अपने अंपायर की क्रॉस करे ओ तो का गोला लेकिन अगो बैट्समैन आना मैं भी चाहे आगे मार को बल आया तो का बॉल लेकिन मार को बल आया अगो अच्छा रखी ना मारे छक्का इनका तल्लक है मुनव्वर उस्ताद फ्रॉम बलदार दोनों स्टार्ट किया परमीज अंपायर की क्रॉस किया ओ एक कैच देखना कौन करेगा चाचा तल्ला दी ए भाई रमीज जिस तरीके ने गेंद उछाली लेकिन उस तरीके ने गंदी करी है ये ए मुंडा कोई डूस आने लाने पता नहीं कौन मोहम्मद कैसी बाउंड हाथ में गिराया चावड़े थी मैच खत्म करने इंतजार करने लगनी खान बाबा वर्सेस अफजाल अहमद सत्ती टीम निधि भाई की टीम मुसलसल प्रैक्टिस ही फुटबॉल खेलने लगी नहीं हमारे टीम कैप्टन है आ गया जी खान बाबा टीम ना कैप्टन जैन जैनी तो दस टीम पूरी है महबूब शहीद है जीती टीम कैप्टन जनेद अब्बासी तो नाल शाज़ेब भाई आई है सेमीफाइनल पहुंची रमीज़ भाई जेडे गोले कड्ढने तोप ने बिल्कुल सीटी मारसो एक बारी बहुत आला जी बहुत आला स्टार्ट करी ओड़ी गेम जी अल्हम्दुलिल्लाह कम स्टार्ट होई आ इंशाल्लाह तुसें बाद दी अपडेट देने